अंडे फ्रिज में रखना नुकसानदेह है या नहीं? अंडों का इस्तेमाल हर घर में होता है। खास तौर पर सर्दियों में अक्सर लोग अंडे बहुत शौक से खाते हैं। अब यहाँ सवाल ये है कि अंडे फ्रिज में रखना नुकसानदेह है या नहीं। तो हम आपको बताते चलें कि अंडे फ्रिज में रखना एक गलत तरीका है और इससे आपकी सेहत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुँच सकता है। इस हवाले से बरतानिया के नामवर बावर्ची जेम्स मार्टिन के एक तजुर्बे के मुताबिक मुर्गी का वो अंडा जो फ्रिज में 2-3 घंटे से मौजूद था, जब पकाया गया तो अंदर कई जगह से कच्चा रह गया था। अंडा पकाने से पहले फ्रिज या रेफ्रिजरेटर में रखा हुआ हो तो जम जाता है और सही तरह नहीं पकता, जिसकी वजह से मतली और पेट दर्द की कैफियत पैदा होती है। इसीलिए माहिरीन का कहना है कि अंडे को फ्रिज में रखने से गुरेज करें।